How to make a fridge with a box. First you have to take a box like this. That is the one we're closing. If you have a green tea box, then it's way more worth because I don't have. If you have the sides, means the edges, you have to cut it. I'll cut them piece and I'll meet you. Now that I've cut them, it's very clean. But if you have these edges, then it's no problem. But don't cut it to look perfect. If you cut it like this, I'll show you. You'll cut. I'm just making a line for example. And sorry for the noise disturbance because I'm watching a video. And look, now I've made a line here. You cannot see. It won't fit. Look, like this. I am now pressing it, and the line is here. So, do not cut. मुझे नहीं पता, मुझे 30,000 रुपए चाहिए. आप ये बता दो कब Let's place. हाँ तो खा लो ना. Now we'll we'll take some glue and place them there. So we'll meet you. We're doing so much work. मम्मी आप कमेंट में बात मत करो. और क्या रंग बदलने के लिए की तरह ये 2 मिनट में ये पीला ये काला मैंने कौन से रंग बदले. सुबह सुबह उठते तो पहले डाल रही थी टॉवल के नाम पर और जब अपना काम निकला तो पीवा है. मैं आपका ध्यान रखूंगी, मैं आपके हेल्थ का ध्यान रखूंगी. और जैसे ही मेरे बेटे का बात मानी निकलो जल्दी जाओ. खाना भी नहीं खाने दिया मेरे बेटे को अच्छे से. तो मुझे ना ऐसे Guys, अभी ये बन गया. अरे गाना कौन सा गाएगी ये तो बता दो. Oh shit! चुप हो जाओ. Oh no, guys! अभी थोड़ी देर पहले मेरे से ग्लू गिर गया, फिर से गिर गया. नहीं उठाती हूँ, फिर आपसे मिलती हूँ गाइस. पार्ट 2 देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब. तो गाइस ये वीडियो शेयर भी करो. बहुत टाइम हो गया, 12 बजे. और ये देखो, ये मेरा जो चिकन का है. सॉरी आप नॉन वेज जो तो गाइस ये देखो ऐसा. और फिर उल्टा गलती से उल्टा बना दिया. ऐसा भी अच्छा बन सकता है. देखो पहले तो मैं सीधा दिखाती हूँ आपको. तो ये फ्रीज़र पार्ट ऑब्वियसली, फिर ये ड्रिंक्स पार्ट है, और इधर सब और उल्टा कर दूँ तो इधर फ्रीज़र का सामान, इधर सब खाना, और इधर दूध, और वो उल्टा. तो मैं ऐसा ही रखूँगी, ऐसा अच्छा. सो लाइक फॉर पार्ट 2 तब मैं पेंट करूँगी इसको. सो बाय गाइस.